अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है और जो मेरी आज की वीडियो है वो जुनैद के मैं फॉर्म पे आया हूँ। जुनैद ने तकरीबन फॉर्म ख़त्म कर दिया। वजह पूछेंगे क्या थी वजह ख़त्म करने की, और कुछ चीज़ें इनके पास सेल आउट की हैं। क्या क्या चीज़ें इन्होंने सेल आउट कर दी हैं वो भी इनसे पता करते हैं। क्या ले जुनैद कोई से अल्हम्दुलिल्लाह आप सुनाए। सर, यहाँ पर एक हुआ करते थे अलेक्जेंडर और ग्रे पैरेट, इस जगह पर ग्रे था, रिंगनेक वगैरह थे, सारे सेल आउट कर दिए। क्योंकि बेसिकली मैंने आपको लास्ट ईयर भी बताया था कि मैं बेसिकली जगह बन रही है ऊपर फ्लोर डालने, तो उसकी वजह से मास्टर केज भी बेचना टोटल पूरा, और इसके बर्ड्स वगैरह सब खत्म हो गए। ठीक है। और जो बेचा वो क्या क्या चीज़ें बेची हैं अलेक्जेंडर में? 7 पेयर मेरे पास ग्रे के थे, 9 पेयर अलेक्जेंडर के थे, एक येलो एक वाइट था। सारे ब्रीडर थे? सारे ब्रीडर। एक ही बंदा लेके गया, सारे एक ही साथ देख कर आ गए। कहाँ पे? कराची का बंदा? कराची का है। ठीक है, ओके। अभी जो आपके पास सेल आउट किया, अच्छा इनके पास कुछ चीज़ें ऐसी पड़ी हुई हैं जो ब्रीडिंग पेयर हैं कुछ, और कुछ केजेस हैं और मास्टर केज। एक एक चीज़ को आपको बताते हैं। अच्छा जो अभी लवर्स में है कुछ वैरायटी, लवर्स में क्या वैरायटी रखी हुई है? अच्छा, सारी चीज़ें सेल आउट तकरीबन हो गई हैं। तो फिर भी काफ़ी सारे सेल आउट हो गए। ये 3 पेयर जो इनके बच्चे थे तो इस वजह से सेल नहीं किए। ये सेल आउट के? ये सारे अच्छा, इनको आपने सबको एक जगह पर जमा कर दिया? इस जगह में जमा किया हुआ ताकि टाइम वगैरह दाना पानी इजीली हो। बहुत कम आ रहा हूँ क्योंकि बेसिकली वर्किंग चल रही है बहुत ज़्यादा, और जून एंडेड था तो मैं अकाउंट की जॉब भी कर रहा हूँ, तो आपको पता ही होगा। ठीक है जनाब, ये सारी चीज़ें सेल आउट की हैं। अच्छा, इस दफ़ा जो है मैं नंबर में अपना नहीं दूंगा, और जुनैद से डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे आप। अब मैं थोड़ा बिजी चल रहा हूँ और मैं कॉल अटेंड नहीं कर पाऊँगा इतनी ज़्यादा। तो ये भी जुनैद सेल आउट का है। ओके, ये केज का साइज़ बता दें। ये केज भी सेल आउट का है। आई थिंक 3 फुट इसका फ्रंट है और 1.5 फुट इसकी डीप है और 1.5 फुट इसकी हाइट है। कॉकटेल साइज़, रिंग नेक साइज़ है ये। ठीक है जनाब। 4 खाने हैं इसके अंदर, एक इसके अंदर, और रात का वक्त है और जुनैद भी इसी टाइम फारिग होता है और मैं भी। तो अच्छा जुनैद, यहाँ पर क्या है? ये कुछ अंडर साइज फेलो है, फीमेल है, टपटिट फीमेल। ये भी अंडर साइज में, रेड आइज में। फेलो का पेयर एक फीमेल अंदर आ गई है, ये लोग। अच्छा, बड़े साइज में दाने हैं जुनैद के पास, और सारे ब्रीडर पेयर हैं जुनैद मेरे ख्याल से। सारे बड़े साइज में हैं, अंडर साइज में हैं, कुछ किंग के दाने हैं। ओके, वो भी सेल आउट के हैं। कुछ यहाँ पर रेड आइज किंग में हैं। ये बड़ी मेहनत से बनाया था जुनैद, लास्ट टाइम आपको भी पता है, याद है मुझे। तुम जमा कर रहे थे इधर से ये नर, उधर से मादियाँ, और बड़ा ढूंढ ढांड के। इसके बच्चे भी हैं इसलिए इसकी मर्जी नहीं निकाली थी। अच्छा अच्छा, ये सारी चीज़ें जैसे जैसी वर्किंग में इसी तरह से जो है सेल आउट का है ये सिस्टम। ठीक है जनाब, ओके। इसी तरह और ये केजीज हैं कुछ 10 केजीज हैं। इसका एक बच्चा आई थिंक के बाहर भी आया हुआ है। हाँ, अक्सर फीमेल ने अंडे दिए हैं। दोबारा अंडे दे दिए हैं। अच्छा, वो 2 बच्चे हैं? नहीं, वो एक रेड आइज अंदर चली गई है। अच्छा, गलती से चला गया था ना, जब भी उसको मार रहा है। ठीक है, इसको अलग करते हैं। अच्छा जनाब, यहाँ पर जो केजेस हैं ये जहांगीर के केज हैं। ट्रे 100% ओके हैं। कुछ ट्रे, किसी भी ट्रे को चेक कर लें, बिल्कुल ट्रे ओके हैं सिर्फ, और साफ़ करने की ढेर है। लकड़ियाँ सब में लगी हुई हैं, बर्तन सब में लगे हुए हैं, और बर्तन भी ये वाले लगे हुए हैं जो बहुत आसानी से साफ़ हो जाते हैं, और सारे साफ़ चीज़ें हैं। पिंजरे की कंडीशन आई थिंक 97% ओके हैं। सर, एक कलर डैमेज है बकाया, तो कलर फेड हुए हैं, बाकी वो भी रस इतनी नहीं है। आपके जहांगीर के केज में रस आती नहीं है, तार वो दूसरी है, सिर्फ कलर एक है बकाया। तार वगैरह कोई किसी केज की तार नहीं टूटी हुई। और ये आई थिंक कितने जुनैद केज? 10 केजी 10 केज हैं, और एक केज का साइज़ है वो 2 फुट इसका, 2 फुट है, 2.5 फुट इसका फ्रंट है। 15 इंच इसकी आई थिंक 18 इंच या 15 इंच, 15 इंच इसकी हाइट है, और 1 फुट की डेप्थ। 1 फुट की जो है वो डीप होती है। यहाँ से लेके यहाँ तक जो है ये लबर्ड साइज है, और यहाँ से लेके ऊपर तक जो है वो 15 इंच की, और डीप जो है वो 1 फुट। ये लबर्ड साइज़ है, डब साइज़ है। बजरी, किंग, एग्जीबिशन भी इसमें रख सकते हैं। ये इसमें 10 केजीज हैं। ये भी सारे सेल आउट के हैं विदाउट बॉक्स। जो भी होगा वो जुनैद से आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। बॉक्स के साथ क्या प्राइस हैं, और नहीं इतने अच्छी हालत में नहीं है। बॉक्सेस की जो हालत है वो इतनी अच्छी नहीं है। बॉक्सेस के बगैर खाने के बर्तन के साथ आपको दे देंगे। ठीक है, वो जो भी होगा प्राइस में वो आप जुनैद से खुद ही कांटेक्ट कर लीजिएगा। बर्तन सबके कंप्लीट हैं, बर्तन सारे केजीज के हैं।
ओके। अच्छा, नॉर्मली लोग 2 खाने बनवाते हैं बर्तन के, बर्तन 3 बनाए हुए हैं। एक 100 फुट को बनाया हुआ है। हाँ, 1 2 ये खुद ही ऑर्डर पे कराए हुए, तो 3 इसमें लगाए हुए हैं। ठीक। अच्छा, इनमें ये केज इस तरह के हैं, ये बॉक्स सारे बाहर लगेंगे। ये वाले केज हैं, बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि अंदर वाले, तो इसमें बॉक्स अंदर नहीं लगेगा, बाहर लगेंगे। इसमें कॉकटेल तो नहीं रह सकता? कॉकटेल रह सकता है, लेकिन ब्रीड इतनी मज़ेदार नहीं करता। आधा फुट का, क्योंकि फ्लाई की जगह नहीं मिलती 1 फीट की डेप्थ है, उसकी डेप्थ ज़्यादा है। और कॉकटेल की जो 15 इंच की इसकी जो है वो विंग्स होते हैं, इसलिए जो है वो कॉकटेल नहीं रह पाएगा। लबर्ड, डव, जावा, फिरेंचिस, लबर्ड मैंने छोड़े में भी लबर्ड सारे सी। अच्छा, ये साइज़ वैसे ऑफिशियली जो है वो लबर्ड साइज़ है ये, के लिए, किंग एग्जीबिशन के लिए है। और डव और फ्रेंचिस, और ये सारे किंग ही डाले में आपने? हाँ, बेसिकली मैंने ख़त्म किए थे, आपको पता है कॉलोनी में थे, तो दूसरे जो पुराने केज थे उनमें बजरी डले हुए थे, तो वो सारे सेल आउट हो गए थे। अच्छा, ये वाली एक मादी मैंने ली है अभी, जुनैद से इसे बैक साइड पर जो बैठी हुई है। अच्छा जुनैद, इसके अलावा ये मास्टर केज है, इसका फ्रंट जो है वो आप 40 फुट बता रहे हैं, 40 फुट। हाइट जो है उसकी जो है वो 10 फुट है, और डीप जो है वो आप बता रहे हैं कि 20 फुट। यहाँ से लेके लास्ट तक जो है वो 20 फुट है। फ्रंट जो है इसका यहाँ से लेके आखिर कोने तक 40 फुट है। अच्छा, इसमें सबसे बेहतरीन चीज़ जो है वो छत के ऊपर जहाँ जहाँ पिंजरे हैं वहाँ से जो है वो छत से चादरें डाली हुई हैं, और फिर बीच में जो है वो तकरीबन जो है वो 2 फुट का गैप, 1.5 फुट 20 इंच का जो है वो गैप छोड़ा है, ताकि हवा जो है वो और धूप, सनलाइट के लिए इस तरह से ये बना हुआ है। और ये सारा जो है वो मोटे एंगल पे बना हुआ है, हैवी एंगल पे बना हुआ है। मैं आपको एंगल दिखा देता हूँ। अच्छा, ये खुलेगा किस तरह से? ये इस तरह से खुलेगा कि 4-4 फुट के, जो 4 फुट जो है वो एक पीस जाली में बना हुआ है और वेल्ड हुआ है। भी देख लें कितनी मोटी है। जाली बहुत हैवी लगी हुई है। हर पीस जो है वो अलग अलग खुल जाएगा। जैसे कि ये एक पीस बना हुआ है पूरा चकोर, तो ये अलग खुलेगा, और दूसरे पीस का जो डबल एंगल है, यहाँ से पीस बना के इसको लगाया है। हर पीस को अगर कोई थोड़ा सा सही जगह पे मिले तो मैं आपको दिखाऊँ सही से, जैसे यहाँ पर आ जाते हैं। अच्छा जी, ये बना हुआ है एक ऊपर से लेके 10 फुट का एक फ्रेम बना हुआ है, 10 फुट इसकी हाइट है। एक अलग अलग फ्रेम बना के जो है वो फिक्स किए हुए हैं, आप यहाँ से देख रहे होंगे। अलग है, और एक फ्रेम यहाँ से अलग है। 10 बाई 4 का एक फ्रेम है, 10 फुट इसकी हाइट है, 4 फुट इसका चौड़ान है। इस तरह से ये फ्रेम बने हुए, और इसको फ्रेम बनाने के बाद जो है फिक्स कर दिया है, इस तरह से हुआ है। और छत भी बिल्कुल अलग है, ये आराम से कटने के बाद आराम से जो है वो नहीं, इस पे बोल्ट सिस्टम है, खुल जाएगी छत भी आपकी, ज़ाया नहीं होगी। ये आपको हुक नज़र आ रहे होंगे, ये बोल्ट लगे हैं, छत आपकी बोल्ट खोल के आराम से निकल जाएगी। ठीक है जनाब। पहले फ्रेम खड़ा किया, फ्रेम बिल्कुल अलग अलग करके बना के, पहले ये नीचे अलग फ्रेम बने, फ्रेम बना के बाद खड़े किए सारे फ्रेम, और इसी तरह से ये आई थिंक ये निकल जाएंगे। वेल्डिंग जो ताके लगे हैं वो कट के, और इसमें सिर्फ और सिर्फ मेहनत ये होगी काट के लेके जाना है, और जो अपना साइज़ हो उस पर फिक्स कर देना है। 10 फुट की हाइट रखने की वजह ये होती है कि पिंजरे की जो हाइट होती है वो तकरीबन 7.5-7 फुट होती है, तो अगर 3 फुट का गैप हो तो धूप जो है वो नहीं पड़ती। धूप पड़ती है, हीट जो है वो ज़्यादा गमस नहीं होता, अंदर हफ्स नहीं होता है। जो हीट पड़ती है, जैसे कि छत होती है 8 फुट की, जैसे मेरी अपनी पर्सनल बताऊं कि 8 फुट की जैसे छत है, और 7 फुट की जो है वो पिंजरे हैं, तो 1 फुट का गैप आता है, इसमें धूप बहुत ज़्यादा। ऊपर वाले बर्ड जो हैं वो पानी बहुत ज़्यादा जल्दी सूखता है गर्मियों के अंदर, और सर्दियों में फिर ठंड ज़्यादा होती है। सबसे बेहतरीन जो बर्ड रहते हैं वो बीच वाले, सेंटर वाले खाने के इसी वजह से रहते हैं कि वो धूप से भी महफूज रहते हैं और ठंड से भी महफूज रहते हैं, इसलिए वो 12 महीने जो है वो आप उनको देखेंगे कि वो अच्छी ब्रीड करेंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ऐसे कुछ बर्ड्स होते हैं जो बहुत अच्छे चल रहे हैं और कुछ नहीं चल रहे। अच्छा, यहाँ ब्रीड करने की वजह तुम्हारा खुला हुआ है पूरा, ऊपर हाइट इतनी है, आप देख रहे होंगे सब तरफ से जो है ये खुला हुआ है। सर ये बीच में पिंजरे रखे हैं बगैर, सारी सेल आउट हो गई है। डायरेक्ट हवा के लिए लगा हुआ था, ग्रीन नेट लगाई थी धूप के लिए, डायरेक्ट हवा न लगे। एक अच्छा पर, और कुछ बर्ड्स ऐसे खुले हुए, जावा खुली हुई हैं और कुछ पलंग खुले हुए हैं। 3 दाने रह गए थे बेसिकली। अच्छा, ये खुले रह गए थे तो इस वजह से रह गए, बाकी सारे सेल आउट हो गए। प्लम का एक पेयर खुला रह गया तो वो इस वजह से रह गया, बड़ों में जा नहीं सका पकड़ने के लिए। ठीक है। गर्मी बहुत ज़्यादा चल रही है, मैं इस टाइम इनको छेड़ता नहीं, मैंने खुद ही घूम रहे हैं, इससे पहले मर गया पकड़ने में।
इसलिए अभी जब थोड़ा सा मौसम सही होगा तो इनको पकड़ेंगे। ठीक है। अच्छा अपना यूनिक कॉन्टैक्ट नंबर अपना बोल दें, और जो दोस्त कॉन्टैक्ट करना चाहें उनको अपना टाइम बता दें कि किस टाइम पे आप फ्री होते हैं, और ऑफिस टाइमिंग जो है आपकी। 9 to 5 मेरी ऑफिस टाइमिंग है। वैसे मैं अकाउंट्स में तो लेट हो जाता हूँ, आप फिर भी कॉल कर सकते हैं। और किस टाइम तक? रात 11 बजे तक। कब से? सुबह 10 बजे तक। 10 से लेकर 11 बजे तक आप कॉल कर सकते हैं। अपना कॉन्टैक्ट नंबर बोल दें। 03218988 ठीक है। ये जुनेद का नंबर है और इससे कांटेक्ट कर सकते हैं आप। बर्ड्स के हवाले से भी, केजेस के हवाले से भी, और जो प्राइस होंगे ये खुद ही आप इनसे डील कर लेना। और मास्टर केज के हवाले से, मास्टर केज मुझे बहुत पसंद है, लेकिन मेरे पास इतनी बड़ी जगह नहीं है। काफ़ी बड़ा बनाया, काफ़ी बड़ा बना हुआ है। लॉन्ग टर्म के लिए बनाया था। एंगल पे लोग पाइप पे बना लेते हैं, मैं पाइप पे नहीं बनाया, एंगल पे। अच्छा एक चीज़ यहाँ पर ये भी लगी हुई है, इसको क्या कहते हैं? कैंची है, ताकि ऊपर अगर आप चढ़ के कुछ भी काम करना चाहें इजीली कर सकते हैं। लोड आई थिंक हर 4 फुट के बाद कैंची लगी हुई है, और एंगल्स भी है और एंगल कैंची भी है। एंगल पे बनी हुई है। हाँ, ये एंगल्स भी लगाए हुए थे, फिर कैंची भी लगाए हुए। अच्छा एंगल भी लगे हुए हैं बीच में, हर 4 फुट के हवाले से बाद एक अच्छा सेटअप लगाया हुआ है। काफ़ी एक्सपेंसिव लग रहा है, ये खर्चा किया हुआ है। मोटे एंगल लगे हुए हैं। 1 टन से ऊपर वेट होगा इसका। 1 टन से ऊपर? एक मन 40 किलो का होता है। नहीं, मन नहीं, टन। वही कह रहा हूँ, 1 मन 40 किलो का होता है। आपने टन बोल रहे हैं। 1000 किलो। 1000 के जी। ठीक है, एंगल है 1.25 इंची का, और तो आप छोटा सा पीस भी लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कितना वेट होता है उसका। सारा एंगल पे, कोई पाइप नहीं है। ठीक है जनाब, जिन दोस्तों को लेना हो तो वो कांटेक्ट कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।